हेलो दोस्तों, सरकारी रिजल्ट.com में जानेगा इन रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम का डेट। अब इसके पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद एडमिट कार्ड पे क्लिक किया। क्लिक होने के बाद देखो यूज़र आईडी, यूज़र पासवर्ड मतलब डेट ऑफ बर्थ, रजिस्टर नंबर। ओके, पिन रजिस्टर नंबर डालते हैं। रजिस्टर नंबर डालने के बाद फिर डेट और पासवर्ड, ये बहुत चीज़ इम्पोर्टेंट याद रखना ज़रूरी है बहुत दोस्तों। ये मायने बहुत ही इम्पोर्टेंट रखते हैं पासवर्ड, इसके बिना नहीं खोल पाएगा। नेक्स्ट, पिन जो इमेज पे जो लिखा है उसके ऊपर लोग डाले। क्यों पिन एक बार का हो गया, लॉगिन किए। लॉगिन करने के बाद देखो पहला 5 तारीख को अक्टूबर एग्जाम आने वाला शेड्यूल अभी लाइव ऑन 18 तारीख अक्टूबर में एग्ज़ाम ओपन हो जाएगा। बराबर। सबसे पहली बात मेन इम्पोर्टेंट, बेल को घंटी इस चैनल को सब्सक्राइब चैनल बटन दबाए, बेल आइकन को घंटी दबाए। ओके, थैंक यू वेरी वेरी मच। आपसे रिक्वेस्ट है एक बार फिर से सब्सक्राइब चैनल दबाए, बेल आइकन को घंटी दबाए। ओके, ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, हम आपको जवाब देंगे नई नई खुशखबरी। थैंक यू।